आधे घंटे की बारिश से मौसम हुआ सुहाना। जिला अस्पताल में भरा पानी। बरेली। भीषण गर्मी के बाद दोपहर में 1:30 बजे से 2 बजे तक हुई तेज बारिश से लोगों को काफी राहत मिली। जिला अस्पताल में पानी भर जाने के कारण लोगों को आने जाने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। गर्मी से मिली थोड़ी निजात को देखते हुए लोग अपनी तकलीफ भूल गए। सीधी खबर.com